हेलो दोस्तों, ये स्पीकर हमारे पास आया रिपेयर होने के लिए। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये सिर्फ चट चट आवाज़ कर रहा है और ये ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं हो रहा है और चार्जिंग वगैरह हो रहा है और देख सकते हैं ऑन भी हो रहा है, लाइट इसका जल रहा है। लेकिन यही है कि ये ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हो रहा और पूरी तरीके से जैसे साउंड होता है वो साउंड नहीं आ रहा है। जैसे इसे बंद करके चालू भी करते हैं तो इसका जो साउंड है वो साउंड नहीं आ रहा और किट किट की आवाज़ आ रही है सिर्फ। ये प्रॉब्लम कैसे आता है इस स्पीकर में, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आपके पास वैसा स्पीकर में प्रॉब्लम आता है तो आप घर पे भी ठीक कर सकते हैं, नहीं किसी दुकान पे भी ठीक कर सकते हैं। तो क्या प्रॉब्लम आता है ऐसे प्रॉब्लम में दोस्तों, ज़्यादातर ये प्रॉब्लम क्यों आता है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो ये प्रॉब्लम ज़्यादातर गिरने के कारण आता है। जैसे स्पीकर गिर जाता है तो ये प्रॉब्लम आ जाता है। और ये प्रॉब्लम कैसे आता है कि लूज कनेक्शन हो जाता है, कहीं जो वायर है वो कम्प्लीटली टच नहीं होता है। जैसे हर चीज़ अगर टाइट फिक्सिंग रहेगी तो उसका करंट की सप्लाई जो होता है वो सही से चलता है। अगर जैसे करंट की सप्लाई ड्रॉप हो रहा हो, पूरी तरीके से नहीं जा रहा हो, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि स्पीकर चट चट की आवाज़ आ जाती है। और एक और ये भी होता है कि कई बार बैटरी ज़्यादा दिन से रख दिए हो आप और वो चार्ज ना हो रही हो, बैटरी थोड़ी बहुत चार्ज हो रही हो, तो ये बल्ब जो सामने लगा हुआ है ये तो कम वोल्टेज का है तो ये डायरेक्ट जल जाता है और स्पीकर को बजने के लिए ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत होगी। हाँ, तो वो नहीं बोल पाता है या चट चट की आवाज़ करता है। तो इस कंडीशन में बैटरी होता है कि लोड नहीं उठा पाती है, ऐसा भी प्रॉब्लम आता है। लेकिन ज़्यादातर बहुत रेयर केस में बैटरी में प्रॉब्लम आती है, ज़्यादा दिन रख देने से चार्ज नहीं होता प्रॉपर तरीके से, तो ऐसी दिक्कत आती है। लेकिन ज़्यादातर प्रॉब्लम ये गिरने के कारण ही आता है। जैसे स्पीकर गिर जाता है तो चट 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 की आवाज़ आती है और स्पीकर बजता नहीं और कनेक्ट सही से नहीं हो पाता है, क्योंकि इसमें लूज कनेक्शन का जो है स्पीकर से, जो स्पीकर का तार लगा होता है मदरबोर्ड से, वो सही से उस पर नहीं लगा होता है। या अगर आपका स्पीकर जैसे बोल रहा है बीच में और ज़्यादा लाउड स्पीकर बढ़ाते हैं आप, उसके बाद चट चट की आवाज़ आती है और स्पीकर बंद हो जाता है, तो इस कंडीशन में आपकी बैटरी की प्रॉब्लम होगी। लेकिन अगर आपका स्पीकर जैसे स्टार्ट करते हैं और चट चट करता है और ब्लूटूथ से भी कनेक्ट नहीं होता है तो लूज कनेक्शन का ही प्रॉब्लम होगा। तो चलिए हम इसे फटाफट खोल लेते हैं, उसके बाद देखते हैं आगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो बने रहिए हमारे साथ। स्पीकर जो है हमारा ओपन हो चुका है, देख सकते हैं। ये इसमें तार केबल तो कहीं से कोई टूटा हुआ या डैमेज नहीं दिख रहा है फ़िलहाल। लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे, जितने भी केबल हैं उस सारे को निकाल के दोबारा लगाएंगे और एक बार बैटरी की कैपेसिटी को भी मीटर से चेक करेंगे कि ये कितना चार्ज है। इससे पता चल जाएगा बैटरी की कैपेसिटी की बैटरी पूरी तरीके से चार्ज है या नहीं है। 3 वोल्ट से ऊपर होना चाहिए। 4.2 वोल्टेज तक अगर बैटरी चार्ज है तो 100% स्पीकर बजेगा, अगर बोर्ड में दिक्कत ना हो तो। अगर बैटरी में जैसे 3 पॉइंट कुछ समथिंग वोल्टेज रहता है, 3.5, 3.7 या 3.78 तक भी, तो स्पीकर बजता है। लेकिन बहुत ऐसी चट चट की आवाज़ करके बोलेगा, कभी रुक जाएगा, तो लाउडली नहीं बोल पाएगा। अगर वोल्टेज सही रहती है 4.2 तक रहती है तो काफ़ी तेज़ आवाज़ में भी स्पीकर बोलता है। तो अभी चलिए कंफर्म कर लेते हैं कि इसमें बैटरी की दिक्कत है या बोर्ड की दिक्कत है।
जो भी दिक्कत है वो अभी कंफर्म कर लेते हैं। तो देख सकते हैं बैटरी की जो वोल्टेज है वो 2.87, मतलब बिल्कुल ही बैटरी चार्ज नहीं है। 3 पॉइंट से ऊपर होनी चाहिए। 3.7 की नॉर्मली वोल्टेज की बैटरी होती है, लेकिन ये 2 पॉइंट कुछ है। फिर भी इसमें लाइट जल रहा है और छट छट की आवाज़ आ रही है। तो ये जहाँ तक है बैटरी का ही लूज कनेक्शन है इसमें, और बैटरी ही इसमें चार्ज नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण जो है यह चट चट की आवाज़ आ रही है और स्पीकर बोल नहीं रहा है। तो हमें इसकी चार्जिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। जब चार्जिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी तो ये ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। तो फ़िलहाल हमें सारी केबल को एक बार निकाल के दोबारा लगा देना है और एक बार चेक करना है कि चार्जिंग पे जो वोल्टेज बननी चाहिए वो बन रही है कि नहीं बन रही है चार्जर से। तो अभी ये चार्जिंग का प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुका है इसमें। तो वोल्टेज मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं 4.48 आ रहा है। तो अभी चार्जर से जो बैटरी का हमने केवल ये निकाल दिया है और चार्जर से वोल्टेज आ रहा है बैटरी कनेक्टर पे। तो अभी हम इस कनेक्टर को लगा देते हैं। काफ़ी चार्ज हो गया होगा। अभी एक बार स्पीकर को स्टार्ट करके देख लेते हैं कि ये प्रॉपर तरीके से बजता है या नहीं बजता है। भैया गांजा दे दो। इसने कुछ नहीं देखा। रोम रोम भाइयों। पूरी तरीके से जो है स्पीकर वर्क कर रहा है ये, और ये जो छट छट की आवाज़ आ रही थी वो नहीं आ रही है। जैसे बैटरी इसका चार्ज हो गया है वैसे ही ये प्रॉपर तरीके से आवाज़ दे रहा है, साउंड दे रहा है।